गाइस मेरा तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है, बुखार आ रहा है। यहाँ पर बहुत दर्द कर रहा है इस जगह पर। ये गला पूरा दर्द कर रहा है। ठंड लग गया, ज़्यादा ठंड लग गया है। सोची नहीं थी वीडियो बनाऊंगी, बट खांसी आ रहा था, सोचती इसका भी एक फ़ायदा उठा लेती, क्योंकि बहुत लोग खांसी का वीडियो चाहते हैं। तो सोचा खांसी आ रहा था, चलो कैमरा ऑन करके रख देती हूँ। वीडियो बन गया तो अच्छी बात है, नहीं बना तो कोई बात नहीं। खांसी आ रहा था, लगा था 3-4 मिनट, तो मेरा एक वीडियो तो बन ही गया। आवाज़ नहीं निकल रही, यहाँ पर पूरा दर्द हो रहा है। यह गले पे पूरा दर्द हो रहा है। उल्टी आ जाता अभी। तो गाइस सर फटा जा रहा है।